नमस्ते बच्चों, आज हम 20 निर्माण वाहनों के नाम सीखेंगे। पहले हिंदी में, फिर अंग्रेजी में। चलिए शुरू करते हैं। ये देखो अच्छे बच्चों, खुदाई मशीन। इंग्लिश में कहते हैं एक्सकवेटर। एक्सकवेटर जमीन खोदने के काम आती है। इससे गड्ढे बनाए जाते हैं। इसका एक बड़ा सा बकेट होता है। ये देखो अच्छे बच्चों, बुलडोजर। इंग्लिश में कहते हैं बुलडोजर। बुलडोजर मिट्टी और पत्थर को आगे धकेलता है। ये बहुत भारी और ताकतवर मशीन होती है। सड़क बनाने में इसका उपयोग होता है। ये देखो अच्छे बच्चों, लोडर। इंग्लिश में कहते हैं लोडर। लोडर मिट्टी और रेत उठाने का काम करता है। ये सामान को ट्रक में भरता है। ये कंस्ट्रक्शन साइट पर बहुत जरूरी होता है। ये देखो अच्छे बच्चों, बैकहो लोडर। इंग्लिश में कहते हैं बैकहो लोडर। इस मशीन के आगे और पीछे दोनों तरफ औजार होते हैं। ये खुदाई और उठाने दोनों का काम करती है। ये शहरों में ज्यादा दिखाई देती है। ये देखो अच्छे बच्चों, डंपर ट्रक। इंग्लिश में कहते हैं डंप ट्रक। डंप ट्रक मिट्टी और पत्थर ले जाता है। ये बहुत भारी सामान ढो सकता है। ये साइड से साइड सामान पहुंचाता है। ये देखो अच्छे बच्चों, क्रेन। इंग्लिश में कहते हैं क्रेन। क्रेन भारी चीजों को ऊपर उठाती है। ये ऊंची इमारत बनाने में मदद करती है। इसकी लंबी बांह होती है। ये देखो अच्छे बच्चों, रोड रोलर। इंग्लिश में कहते हैं रोड रोलर। रोड रोलर सड़क को समतल बनाता है। ये मिट्टी और डामर को दबाता है। इससे सड़क मजबूत होती है। ये देखो अच्छे बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। इंग्लिश में कहते हैं कंक्रीट मिक्सर। ये सीमेंट, रेत और पानी मिलाता है। इससे कंक्रीट तैयार होती है। इमारत बनाने में इसका उपयोग होता है। ये देखो अच्छे बच्चों, कंक्रीट पंप। इंग्लिश में कहते हैं कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप कंक्रीट को ऊपर पहुंचाता है। ये ऊंची मंजिलों तक कंक्रीट भेजता है। ये बहुत काम की मशीन है। ये देखो अच्छे बच्चों, ग्रेडर मशीन। इंग्लिश में कहते हैं मोटर ग्रेडर। ग्रेडर जमीन को बराबर करता है। सड़क बनाने से पहले इसका इस्तेमाल होता है। ये बहुत सावधानी से काम करता है। ये देखो अच्छे बच्चों, पेवर मशीन। इंग्लिश में कहते हैं पेवर मशीन। ये सड़क पर काली डामर बिछाती है। इससे सड़क चिकनी बनती है। गाड़ियां आसानी से चलती हैं। ये देखो अच्छे बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। इंग्लिश में कहते हैं स्किड स्टीयर लोडर। ये छोटी जगह में काम करता है। ये जल्दी मुड़ सकता है। ये बहुत तेज मशीन होती है। ये देखो अच्छे बच्चों, ट्रेंचर मशीन। इंग्लिश में कहते हैं ट्रेंचर। ट्रेंचर जमीन में लंबी खाई बनाता है। इसमें पाइप और तार डाले जाते हैं। ये बहुत सटीक काम करता है। ये देखो अच्छे बच्चों, फोर्कलिफ्ट। इंग्लिश में कहते हैं फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट सामान उठाकर ऊपर रखता है। ये गोदाम में ज्यादा उपयोग होता है। ये भारी सामान आराम से उठाता है। ये देखो अच्छे बच्चों, टेलीस्कोपिक हैंडलर। इंग्लिश में कहते हैं टेली हैंडलर। ये क्रेन और फोर्कलिफ्ट जैसा होता है। ये ऊंचाई पर सामान पहुंचाता है। ये बहुत उपयोगी मशीन है। ये देखो अच्छे बच्चों, ड्रिलिंग मशीन। इंग्लिश में कहते हैं ड्रिलिंग रिग। ये जमीन में गहरा छेद बनाती है। नींव बनाने में इसका उपयोग होता है। ये बहुत मजबूत मशीन है। ये देखो अच्छे बच्चों, कंपैक्टर मशीन। इंग्लिश में कहते हैं कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर मिट्टी को दबाता है। इससे जमीन मजबूत बनती है। सड़क और इमारत के लिए जरूरी है। ये देखो अच्छे बच्चों, माइनिंग ट्रक। इंग्लिश में कहते हैं माइनिंग ट्रक। ये बहुत बड़ा ट्रक होता है। ये भारी पत्थर ढोता है। ये खदानों में चलता है। ये देखो अच्छे बच्चों, टावर क्रेन। इंग्लिश में कहते हैं टावर क्रेन। ये बहुत ऊंची क्रेन होती है। गगनचुंबी इमारत बनाने में मदद करती है। ये दूर से भी दिखाई देती है। ये देखो अच्छे बच्चों, असफॉल्ट मिलिंग मशीन। इंग्लिश में कहते हैं एसफॉल्ट मिलिंग मशीन। ये पुरानी सड़क हटाती है। नई सड़क बनाने में मदद करती है। ये बहुत खास मशीन होती है। अच्छे बच्चों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलेंगे। बाय बाय।